हेलो मिस्टर दानिश। दानिश जी, आपके लिए एक प्यार भरी शायरी बनाया है। ये शायरी स्टेटस सिर्फ आपके लिए है, जरा गौर कीजिएगा दानिश जी कि आपकी चाहत ही हमारी कहानी है, ये कहानी इस वक्त की मेहरबानी है। कि आपकी चाहत ही हमारी कहानी है, ये कहानी इस वक्त की मेहरबानी है। हमारी मौत का तो पता नहीं, कि हमारी मौत का तो पता नहीं, पर ये हमारी ज़िंदगानी सिर्फ आपकी दीवानी है। कि हमारी ये ज़िंदगानी सिर्फ आपकी दीवानी है। लव यू दानिश जी, आई लव यू।